सायरन नहीं बजेगा। सायरन क्यों बजेगा? सब कुछ फ्रीज हो रहा है। स्टेट खड़े हैं सब। बस हो गया। धड़कन तेज हो रही है, धड़कन। ओह माय गॉड। गिर गई साइड को, गिर गई साइड वाली बिल्डिंग पे गिर गई। साइड वाली बिल्डिंग पे टेढ़ी हो गई है। नहीं बच गई है, इधर गिरी है। ज्यादातर इधर था, इधर ही आई है, ज्यादातर इधर ही आई है। पार्क की तरफ ही आई है, पार्क की तरफ आई है। सही किया अरे इधर ही गया, बिल्डिंग सारी है इधर ही। इतना आवाज तो नहीं आया इतना। हाँ, इतना आवाज नहीं आया। मास्क पहन लो। अभी आएगा, इधर ही आएगा, अपनी तरफ ही आएगा पूरा। आएगा धीरे धीरे आएगा। अभी हवा उधर नहीं चल रही। एक गॉड ग्रेस है कि हवा नहीं चल रही है। हवा चलेगी ना तो दाएं बाएं फिर हम लोग क्या इधर से यार। जा रहे हैं हवा।